हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय मिनी व्लॉग। ये है मेरा पहला मिनी व्लॉग और इस व्लॉग में मैं बात करने वाला हूँ अपने घर के कंस्ट्रक्शन की। लेकिन उससे पहले भगवान को प्रसाद चढ़ाना ज़रूरी होता है, तो इसलिए हम सीधा चले गए गुरुद्वारे। वहाँ टेका हमने मत्था, और मत्था टेकने के बाद हम गए अपने घर में, जहाँ हमने देखा कि कितनी तोड़ फोड़ हो रखी है लेबर भाई के थ्रू। और जैसा कि मैं देख रहा हूँ, लेबर भाई ने अपना पूरा जोर लगाया और काफ़ी अच्छा तोड़ी फोड़ी कर दी है। ये अमेज़ोन के छोटे छोटे जंगल आते हुए, चल हट साइड हो मौसी जी। उसके बाद हमने बुलाया पाई जी को। पाई जी ने करी अरदास, क्योंकि हर पंजाबी घर में शुभ काम से पहले अरदास होना बहुत ज़रूरी है। अरदास होने के बाद पाई जी ने करा, लड्डुओं को भोग लगाया। मेरे भाई की पूरी नज़र उन लड्डुओं पे, मेरी भी है, लेकिन मैं बैठा हूँ कैमरे के पीछे तो किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ आए हमारे नंदू भाई जी, बैग दिखाते हुए, जो कि मेरे को बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। नंदू भाई ने बाल्टी बहुत ही प्यार से साइड करी, जैसे कि किसी को पता ही नहीं लगा। उसके बाद उन्होंने टेका मत्था, और मत्था टेकने के बाद मसाले को लगाया अपनी जगह पे। नंदू भाई, आपने सर नहीं ढका हुआ और चप्पलें भी पहनी हुई हैं, तो पाप तो लगेगा आपको। भाई जी पीछे हाथ जोड़ के खड़े हैं कि अगला नंबर मेरा है, मुझे ईंट लगानी है। और मम्मी कहाँ घूम रही हैं? मम्मी घूम रही हैं वहाँ। मम्मी जी इधर आ जाइए, काम यहाँ हो रहा है। पापा के चेहरे पे हल्की सी मुस्कान, और मेरे और भाई के चेहरे पे डर का माहौल कि काम तो शुरू कर दिया है, लेकिन पैसे कहाँ से आएंगे। लगता है मुझे और उसको दोनों को अपनी 100 रुपए वाली एफडी का बलिदान देना पड़ेगा यहाँ पे। और भाई जी ने ईंटें लगा दी हैं। पूरे गिल परिवार में खुशी का माहौल है। और यहाँ से शुरू होती है हमारी कंस्ट्रक्शन की व्लॉगिंग। और मम्मी जी भी फुल मूड में है। Thank you so much for watching this video, guys. Please subscribe to my channel.